नमस्कार, आप सीमांचल की आवाज देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ रिया। कटिहार से बड़ी कार्रवाई की खबर है, जहां तस्करों ने ट्रेन के नीचे शराब छिपाने की पाताल योजना बनाई। वहीं होमगार्ड के जवान ने अपनी जान की परवाह किए बिना इस प्लान को नाकाम कर दिया। देखिए ये रिपोर्ट। बिहार में शराबबंदी लागू हुए 10 साल पूरे हो गए हैं, लेकिन तस्करों की योजना हर बार नई होती है। हाल ही में हाटे बाजार एक्सप्रेस के नीचे 43 लीटर शराब छिपे मिली। तस्करों ने सोचा था कि ट्रेन की धूल और पहियों का शोर उनकी पाताल प्लानिंग को बचाएगा, लेकिन प्रशासन की मुस्तैदी ने उन्हें निराश कर दिया। इस पूरी कार्रवाई का हीरो बने होमगार्ड के जवान ने चलती ट्रेन के खतरनाक हिस्सों में घुसकर शराब की एक-एक बोतल बाहर निकाली। सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो में उनका साहस देखकर हर कोई उनकी हिम्मत को सलाम कर रहा है। एक तरफ प्रशासन की सख्ती तो दूसरी तरफ तस्करों के नए हथकंडे। अब यह मामला सिर्फ कानून की सफलता नहीं बल्कि शराबबंदी के असर पर भी सवाल उठाता है। कटिहार पुलिस की इस कामयाबी ने तस्करों के हौसले जरूर पस्त कर दिए हैं, लेकिन तस्करी का खेल क्या अभी जारी है? बहरहाल कटिहार से यह संदेश साफ है, तस्करों की पाताल योजनाएं चाहे कितनी भी चालाक क्यों ना हो, कानून और जज्बे के आगे टिक नहीं पाती। सीमांचल की आवाज के लिए धर्मेंद्र कुमार की रिपोर्ट। किशनगंज का सबसे प्रीमियम फैशन डेस्टिनेशन दी अरविंद स्टोर। यहाँ आपको मिलता है वर्ल्ड क्लास प्रीमियम फैब्रिक कलेक्शन, जिससे आप अपनी पसंद का सूट, ब्लेजर और एथनिक वेयर स्टिच करवा सकते हैं। साथ ही पाइए शानदार रेडीमेड कलेक्शन और किशनगंज में पहली बार कस्टम जीन्स टेलरिंग का अनुभव। बेहतरीन स्टिचिंग और हर चीज में परफेक्शन के साथ अपनी स्टाइल को दीजिए एक नया नाम। आज ही आए दी अरविंद स्टोर, शिव शक्ति कॉम्प्लेक्स, भगत टोली रोड, किशनगंज।